हेलो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज की वीडियो जो लेके आई हूँ उसमें मैं आपको बताऊंगी अगर सांस लेने में प्रॉब्लम आ रही है और कोल्ड हो गया हो तो क्या कर सकते हैं। सबसे पहले अगर आपको कोल्ड हो गया हो तो आप स्टीम ले लीजिए, गर्म पानी का भाप लीजिए और उसमें विक्स का कैप्सूल डाल लीजिए, आपको आराम हो जाएगा। सेकंड, अगर आपके गले में दर्द है या कोई प्रॉब्लम है तो आप गरारे कीजिए काला नमक डालकर। और अगर आपको सांस लेने में प्रॉब्लम आ रही है तो ये है मुस्की कपूर जो मैं आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए, आपको आसानी से किसी भी शॉप पे मिल जाएगा ये मुस्की कपूर। तो साथ में लेना है लौंग, 2-3 लौंग लेने हैं और साथ में ले लेनी है अजवाइन। तो ये मैं दिखा रही हूँ मुस्की कपूर इस तरह से होता है। आई होप आप सभी को पता होगा कि मुस्की कपूर किस तरह का होता है। ये पूजा में भी यूज़ होता है तो सभी के घर में अवेलेबल होगा। और ये है अजवाइन जो कि किचन में ही मिल जाएगी आपको। तो बस ये 3 मटेरियल ही डालने हैं आपको और यही इस तरह की पोटली बनानी है। कॉटन का कपड़ा लेना है और इस तरह से इसको फोल्ड करना है और इस तरह से इसको घुमा के इस तरह से नोट लगा लेना है। तो आगे मैं आपको बताऊंगी कि आप इसको किस तरह से यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप कहीं भी जा रहे हैं या घर पर हैं तब भी आप इसको सूंघते रहिए। और सांस ना आने की वजह यही होती है कि आपका नाक या जाम है या फिर आपको कोल्ड हो गया हो। तो फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे बता रही हूँ कि इस जो पोटली है इसको आप कलाई पर भी बांध सकते हैं या अपनी उंगलियों में भी रख सकते हैं। तो ये बहुत ही असरदार घरेलू नुस्खा है, आप इसको ज़रूर ट्राई। और आपको इससे बिल्कुल भी इरिटेशन नहीं होगी। तो अभी मैं आपके सामने करके दिखाऊंगी कि इसको कैसे सूंघना है। जो हमने पोटली बनाई है, ये देखिए, ये है पोटली जो मैंने आपके सामने अभी बना के दिखाई है। तो आप एक नाक ऐसे बंद कर लीजिएगा और इसको जोर से सांस लेनी है। इस तरह से आपने इसको यूज़ करना है। इस तरह से आप सूंघोगे इसको तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और जो इसकी फ्रेगनेंस है, जो इसका असर है ना, यहाँ तक मुझे ठंडा ठंडा महसूस हो रहा है, यहाँ तक जा रही है इसकी जो फ्रेगनेंस है मुस्की कपूर की। और अजवाइन, लौंग, इलायची आप डाल सकते हैं अगर आपके पास है इलायची। तो मैंने ये 3 चीज़ें ही डाली हैं, आप भी यही यूज़ कीजिएगा, आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और सेकंड, आपको मैं बता देती हूँ, अगर आपको कोल्ड हो ही जाए तो आप क्या कर सकते हैं, आप एक हैंकी ले लीजिएगा और उसमें जो विक्स कैप्सूल आता है, विक्स का कैप्सूल जिसका हम स्टीम लेते हैं, उसको आप अपने हैंकी में डाल लीजिए और मास्क की तरह इस तरह से लगा लीजिए उस हैंकी को। तो आप देखोगे कि जो विक्स लगाते हैं हम नोज पे या गले में, तो वो सब जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि हमने हैंकी में ही सारा कैप्सूल जो विक्स का है वो डाल लिया। सारी असर हो जाएगा, उस हैंकी से ही आपको असर हो जाएगा। आप जब सोते हो तो भी आप ऐसे ही लगा सकते हैं और कहीं आना जाना है तो भी आप लगा सकते हैं, आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो फ्रेंड्स, आप इस घरेलू नुस्खे को जरूर अपनाइएगा और उसके बाद कमेंट करके मुझे जरूर बताना कि आपको कैसा असर मिला। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा जरूर और सब्सक्राइब करिएगा अगर आप चैनल पर नए हैं। मिलते हैं नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।